ये घटना अद्भुत है। अगर आप जगन्नाथ मंदिर गए हैं तो आपने ज़रूर नोटिस किया होगा, जब आप मंदिर के बाहर खड़े होते हैं तो आपको समुद्र की लहरों की आवाज़ आती है। और जैसे ही आप मेघनाथ पाचरी, जो कि श्री मंदिर की बाउंड्री वॉल्स है, उसके अंदर प्रवेश करते हैं तो समुद्र की आवाज़ गायब हो जाती है। कभी नोटिस किया है क्यों? आइए जानते हैं। जगन्नाथपुरी को श्री क्षेत्र भी कहा जाता है। श्री मतलब लक्ष्मी जी, यानी लक्ष्मी जी का क्षेत्र, और लक्ष्मी जी के पिता है समुद्रदेव। अब क्योंकि भगवान जगन्नाथ अपने भक्तों की कुंठा हमेशा सुनते रहते हैं, उन्हें समुद्र की लहरों से डिस्टर्बेंस होती थी, तो उन्हें लक्ष्मी जी से कहा। लक्ष्मी जी ने समुद्रदेव को पीछे हटने होगा, लेकिन प्रिकॉशनरी बेसिस पे लक्ष्मी जी ने हनुमान जी को दिव्य सेवा दी। हनुमान जी ने चारों वॉल्स को साउंड प्रूफ कर दिया, लेकिन फिर भी भगवान को हल्की सी भी आवाज ना आए, वे दीवार पे कान लगा के रखते हैं, और जैसे ही उन्हें समुद्रदेव की आवाज सुनाई देती है, वह समुद्रदेव को पीछे कर देते हैं। तो ये भक्तों की सेवा का लेवल है, और इसलिए जगन्नाथपुरी के पश्चिम द्वार पर कनपटा हनुमान का भी मंदिर है। हरे कृष्णा।